चालू करने से मुझे आपसे थोड़ी सी रिक्वेस्ट है, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को यहाँ से लाइक कर दीजिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप से या फिर जीमेल से। और आपको ऐसे ही नई नई वीडियोस चाहिए तो यहाँ से सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को और इस बेल पर क्लिक कर और पर क्लिक कर दीजिए, जिससे मैं जब भी नई वीडियो अपलोड करूंगा वो आपको सबसे पहले देखने को मिलेंगी। और अगर आपको मेरे और वीडियो देखने तो आपको यहाँ क्लिक कर देना है और आपको मेरे और भी वीडियो देखने को मिल जाएंगे। और उसके साथ आप मुझे कमेंट भी करें कि आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो चलो दोस्तों, वीडियो को करते स्टार्ट।